Good morning, students. This is your English period. Today we learn about phonic sound words of A. A से बनने वाले वर्ड्स को हम पढ़ेंगे। A को हम कैसे प्रोनाउंस करते हैं? ए। क्या बोलते हैं? ए। जैसे AT, एट, AN, एन, AP, एप, है ना? जैसे AT। अब ये क्या है? बैग। क्या बना हुआ है? बैग। क्या बोले हम? बैग। BAT, बैग। ये क्या है? कैट। CAT, कैट। ऐसे ही HAT, hat, MAT, mat। अब देखिए एन, एन। क्या बोलते हैं हम इसको? एन। जैसे ये क्या है? कैन। CAN, कैन। ये फैन। FAN, फैन। MAN, man। PAN, pan। AP, app। क्या बोलेंगे? एप, एप। AP, app। ये क्या है? कैप। CAP, कैप। MAP, मैप। TAP, टैप। GAP, गैप। हो गया? इसको हम फिर से एक बार रिपीट करते हैं। देखिए क्या? BAT, बैट। CAT, कैट। HAT, hat। MAT, mat। CAN, can। FAN, fan। MAN, man। PAN, pan। CAP, cap। MAP, map। TAP, tap। CAP, gap। इसी से AD, AD, add। जैसे AD में भी जैसे हम ऐड करेंगे MAD, mad। MAD, add। AD, add। MAD, mad। LAD, lad। HAD, had। ठीक, ये क्लियर हो गया? अब नेक्स्ट क्लास में हम ई फोनिक साउंड वर्ड आपको पढ़ाएंगे। थैंक यू।